अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपको अपना किचन गार्डन जो है वो दिखाने जा रहा हूँ। यहाँ पर देखें, ये छोटी सी क्यारी जो है, ये इसमें पुदीना जो है वो लगाया हुआ है। इधर से हम फ्रेश जो है वो पुदीना वो उतार के यूज़ करते हैं। इसके साथ ये जो है गार्लिक यानी लहसुन, ये हमने इधर लगाया हुआ है। ये सारा लहसुन है। और ये चिड़िया जो है इसको ख़राब ना करे, इसलिए एक स्टिक के ऊपर जो है वो ब्लैक शॉपिंग बैग जो है वो लटका दिया हुआ है। और ये है लेमन का पौधा, लीमू का। ये देखें, इस पर लीमू पर लगे हुए हैं, ये आपको नज़र आ रहे होंगे। ये देखें, ये फ्रेश लीमू हैं। इनको हम उतार के तो स्टोर कर लेते हैं और बवक्त ज़रूरत यूज़ करते हैं। इसके बाद ये देखें आगे, यहाँ पर आपको ये गुलाब का पौधा नज़र आ रहा है, इस पे फूल लगे हुए हैं। इसके बाद ये आपको मोतिये का पौधा नज़र आ रहा है। और इसके साथ ही ये छोटे छोटे पौधे हैं डेकोरेशन वाले, और वो है एलोवेरा का पौधा जिसको क्वारगंदल कहते हैं। और उसके बाद यहाँ पर ये पनीरी लगाई हुई है टमाटर और हरी मिर्चों की, ये जो है सारी। और ये जो है तेज़ पत्ते का पौधा है, ये देख रहे हैं आप। हंडिया वगैरह में डालने के लिए हम इधर से फ्रेश उतार के यूज़ करते हैं। ये है मोतिये का पौधा। और ये जो है साथ अमरूद का पौधा जो है ये लगा हुआ है, इसको भी फल नहीं पड़ा, ये नया है। ये हमारा छोटा सा किचन गार्डन जो है वो आपके सामने है। क्वारगंदल बहुत काम की चीज़ है, इसे हम बवक्त ज़रूरत हंडिया वगैरह में डालते हैं काट के, और हलवे वगैरह में, पंजीरी में, दाल में। ये गुलाब के फूल जो हैं ये शौक़ के लिए, खूबसूरती के लिए।